बिल्ली का बच्चा खेत में तरबूज खींच रहा था। किसान ने देखा और उसके पीछे दौड़ा, लेकिन वो तेजी से भागता गया। घर आकर बिल्ली ने तरबूज को मिक्सर में डाला और जूस बना डाला, लेकिन ओह, मिक्सर गिर पड़ा और बिल्ली को चोट लग गई और वो दर्द से चिल्लाई। बिल्ली के पापा दौड़ते हुए आए, उसे उठा लिया और फौरन अस्पताल ले गए। अस्पताल में बिल्ली को ठीक किया गया और वो अब पूरी तरह से स्वस्थ हो गई। अब दोनों खुश हैं और साथ में कहते हैं, क्या आपने लाइक और सब्सक्राइब किया है?